अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शहरुल हक और आप देख रहे हैं एमआई का यानी कि पावर बैंक और रेडमी नोट 4 जो गोल्डन में है। अभी इसका अनबॉक्सिंग होने जा रहा है, तो आप देखते हैं यानी कि इसको खोल के कैसे कैसे क्या है। देखिए हमारे मकसूद भाई खोल रहे हैं आराम से इसको निकालना है। और है इसको काटो आराम से, वो एक एक करके। आराम से देवा। वाह, काफ़ी अच्छा यानी कि लुक दिया गया है। इसको निकाल के देखते हैं अंदर क्या है। अंदर देखेंगे। ये दिवाली ऑफर में जबकि 13,000 का मोबाइल है, 12,000 में 11,000 में आया है, जिसमें है एक डेटा केबल और एक एडेप्टर और सिम निकालने वाला। और इसको खोलते हैं, इसमें क्या है। और पावर बैंक खोलते हैं, कैंची से काटे, कैंची से, इसके कैंची से पेट में घुसा देंगे मेरे। देखते हैं पावर बैंक कैसा है। पावर बैंक में क्या क्या मिला है हमको। कैटलॉग मिला है। ये पावर बैंक है और जिसमें एक यूएसबी केबल है। ये देखिए अंदर घुसा हुआ। पावर बैंक खोल के देखते हैं कैसा है। वाह, तो काफ़ी वज़नदार है। ये एमआई पावर बैंक 2 है, बहुत वज़नदार है। यह है इसका यानी कि चार्जिंग करने का दो, यानी कि यूएसबी इसमें लगा सकते हो एक साथ में, दो मोबाइल। वाह, तो काफ़ी वज़नदार है। ये एमआई पावर बैंक 2 है, बहुत वज़नदार है। यह है इसका यानी कि चार्जिंग करने का दो, यानी कि यूएसबी इसमें लगा सकते हो एक साथ में, दो मोबाइल।